हेलो दोस्तों, तो आप लोग कैसे हो? आज मैं जा रहा हूँ। यहाँ पे मोर है हम लोग का, एक ग्रॉसरी स्टोर टाइप का। तो वहाँ पे मुझे आज लेना है एक पैकेट दूध। तो चलो देखते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि मोर कैसा है, कैसा दिखता है। हम लोग ऐसे ही परचेस यहाँ पे करते हैं, ठीक है? तो मेरे साथ बने रहो और चलिए फिर मैं दिखा रहा हूँ आप लोगों को। मास्क पहनना बहुत ज़रूरी है। अगर मास्क नहीं पहनूंगा तो जाने भी नहीं देगा, घुसने नहीं देगा। इसके लिए मास्क पहन लेता हूँ, ठीक है? देखते हैं अलाउ करता है या नहीं करता है क्या। यहाँ से घर के नज़दीक ही है और सामने ही मोर है। चल के 5 मिनट लगता है, ठीक है? 5 मिनट में पहुँच जाते हैं। सब आदमी सब देख रहे हैं, क्या रिकॉर्ड कर रहे हैं। चलिए देखते हैं। गाँव तो नहीं है कि दूध बोल दिया बाजू वाला दूध पहुंचा दिया, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे दूध मिलता नहीं है। एक पैकेट लेने के लिए मोर आना पड़ता है, और अंदर का रिकॉर्ड करने देगा कि नहीं ये भी तो देखना पड़ेगा, ठीक है? ये पहुंच गया, ठीक है? सीधा दूध लेना है और कुछ नहीं लेना। बाकी सब सामान है मेरे पास पड़ा हुआ। एक दूध ले लेते हैं और बिलिंग कराना पड़ेगा। हाँ, ब्लॉग बना रहे हैं। यहाँ पे देखिए भैया बिलिंग कर रहे हैं। एक पैकेट दूध ले रहा था इसके लिए। शूटिंग चल रहा है, शूटिंग। क्या कर रहा है? या फिर कार्ड ही कर देना। कैमरा तो बंद हो गया। कैमरा बंद नहीं है, चालू है। डिस्प्ले बंद कर दिया मैंने। कैमरा है ना? हाँ, निकॉन है क्या? निकॉन नहीं है, ओशमो कैमरा है। बढ़िया कैमरा है। बढ़िया कैमरा है। बिल भी हो गया और दूध भी मिल गया। अब चलते हैं अपने घर। अंदर में घुसा दो, बहुत खाली है इधर। बहुत खाली है ना? আমাদের কাকা তো ফটো তুলে না। তুলে নিয়েছি কাকা। তুলে নিয়েছি কাকার। কিসে কি হবে? ক্যামেরা হাই করে দাও। হাই করে দাও, হাই হাই করে করে দাও। হাই। थैंक यू। এই দেওয়ালা मंडल। चलिए दूध ले लिया, अब चलते हैं। दूध ले चुका हूँ, दूध लेके आ गया। अभी हमारा घर लॉक है, तो ऊपर अभी मैं बेल बजाऊंगा, ठीक है? बहुत नाटक करते हैं लोग। संडे के दिन 2-3 बार गेट खोलने से। देखिए हमारा मकान मालिक जो है अभी तक आया नहीं है, दिन भर वहाँ से खड़ी है, ठीक है ना? आ गई, अब वहाँ से रस्सी फेंकेगी तब जाके मुझे चाबी मिलेगा, तब मैं दरवाज़ा खोल सकता हूँ, ठीक है?
और 2-3 बार दरवाज़ा खोलने से ये लोग चिल्लाते हैं। Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Sound white boy. Sound big sound big sound big it sound white boy. Big sound big sound big sound it sound white boy. Big sound big sound It sound right, boys. It sound right, boy.